So, hi friends, I'm Dr. Anshul Bansal, joining you on this Unacademy platform. In today's session, we'll study about the differences between osteoarthritis, rheumatoid arthritis, and ankylosing spondylitis. The differentiation as well as the individual topics are very, very important for your competitive examinations as well as your professional university examinations also. This year also, ankylosing spondylitis, akele se, there were three questions, two from the ortho, one from the medicine. Okay, so very, very important. And rheumatoid osteoarthritis mein difference is frequently asked, so it is a very, very important high yield session for you all. Okay, so currently I'm working as an orthopedic house surgeon in SMS Hospital Jaipur, and I have cracked the NEET PG examination last year, that is in 2020 only. I'm here to guide you for preparation for the subject of orthopedics, and we'll study orthopedics in depth so that not only you can crack your competitive examinations like NEET PG etc., but also you can do well in your prof or university examinations. And we will have special focus on clinical based questions or scenarios, the x-rays, the images etc., keeping in mind the coming next type of examination and the newer NEET PG examination. Okay, so let's start today's session. And before starting today's session, I would just briefly guide you through our various subscription plans that are available on Unacademy for the NEET PG. The first one is your Plus subscription plan. The Plus subscribers will get access to all our live as well as recorded classes, our entire QBank, and they can compete in live tests and quizzes, all of which are formed by the topmost faculty for NEET PG in India. Also, we'll allow the subscribers to study on to log in on various devices through the same account so that they can study on any device of their choice at any time. And also, for the subscribers who will be subscribing for 12 months or more, we'll be shortly providing them with a printed notes, and you can use this code while subscribing to get extra 10% off. The second one is the Iconic subscription, and this is the best subscription plan not only on the Unacademy but across any digital platform in India for the NEET PG. And what makes this best is that apart from the things that I have mentioned earlier, in extra may you'll get prep ladder and all of the prep ladder, including its QBank, the video lectures, the rapid revision courses, the grand tests, quizzes etc., everything you'll get of the prep ladder. And on an Unacademy extra may you will get live batch wise structured classes, and we have formulated these batches and structured our courses in such a way so as to build your basic concepts first. And also we will correlate the different topics that are covered in different subjects, or the same topic that are covered in different subjects, like this osteoarthritis और रूमेटॉइड आर्थराइटिस. ये आप यहाँ पे ऑर्थोपेडिक्स में भी पढ़ोगे, यू स्टडी दैम इन दी मेडिसिन ऑल्सो एंड इवन इन द पैथोलॉजी ऑल्सो. सो एट एवरी सब्जेक्ट व्हेन दे विल कम, वील रिवाइज द थिंग्स दैट यू हैव स्टडीड अबाउट द टॉपिक इन दैट सब्जेक्ट, सो दैट आपके तो रिविजन अच्छा होगा, सेकेंडली यू विल अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट बेटर. ओके, सो वील कोरिलेट different subjects with each other. And also the Iconic subscribers will get an individual test assessment sheet after every test that they give, so that they can analyze themselves and they can analyze कि yes, this subject or topic needs more revision, या किस type के questions किस topic में से आते हैं. Okay, so these all will be available for the Iconic subscribers, and you can subscribe for this course while using this code to get extra 10% off. Okay, special classes are very, very special, and I always emphasize on the special classes because first of all they will give you extra edge over your competitors, because we give extra edge things in the special classes. And also they are live interactive classes where you can interact with your educators by just digitally raising your hand, compete in polls. Okay, clear your doubts there and there only. You can watch the lecture anywhere, anytime by just opening your mobile application and logging through this code, both of which are absolutely free. And also you will also be provided with the digital notes of every special class.
Okay, so special classes are very important. Now, we are organizing a NEET PG combat test on 10th of October at 11 a.m. and this will be a scholarship test, very interesting test where you have to solve 45 questions in 60 minutes on 10th of October 11 a.m. and you can win exciting prizes and scholarships worth 1 crore plus. And for that you just need to give the test at 10th October 11 a.m. and enroll it using this code, and you can enroll it on our Unacademy application, mobile application, or our official website. So go quickly enroll it and compete in the NEET PG combat. Now we have also launched a new special feature called as the raise a hand. This feature is basically for making our live classes very interactive, because in this COVID times, all the students are studying through the digital platform only. To make this more interactive, we have started this feature, that is raise a hand feature, where you can just digitally raise your hand and interact with your educator and clear your doubts. Okay, a Q bank is very effective. It contains 25,000 plus questions, but not only quantitatively. Qualitatively, it is the best Q bank. It covers everything that you need, including the recall questions, previous year questions, recent advances or the recent updates, all types of images, the X-rays, CTs, MRIs, histopathological slides, the clinical-based scenarios, the instruments. Everything is included in the Q bank, so it is very very important. And you can subscribe for this Q bank wala package, and you can use this code while subscribing to get extra 10% off. Okay, now we are also having a special exam day free test dedicated for the INICT 2021, which is scheduled on November 14. So it is a free test on 17th of the October from 2 p.m. to 5 p.m. with 200 questions, exact INICT level as well as INICT pattern-based examination, and it is absolutely free. So please do give this test and analyze yourself, and most importantly, revise the most important 200 questions or topics for the INICET. ओके सो इसको ऐसे देखना है, एग्जाम के फॉर्म में नहीं, इसको ऐसे देखना है कि आप 3 आवर्स एंड आफ्टर 2 आवर्स ऑफ एनालाइजिंग या रीडिंग द एक्सप्लेनेशन, जस्ट 5 to 6 आवर्स में यू विल कवर 200 मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स फॉर द INICET. ओके सो प्लीज डू गिव दिस टेस्ट. Now, dedicated to different types of students who are preparing for different sets of examinations, like some are preparing for FMG or INICT for this year or next year's NEET PG, we have started dedicated batches to these courses, and also we have started a clinical case discussion and instrument classes, and all these batches are going live from 6th of the October, and this is very important, first of all, to make your build your interest, because आप थ्योरी पढ़ पढ़ के यू गेट बोर्ड. सो इट विल मेक योर स्टडीज इंटरेस्टिंग, एंड ऑल्सो यू कैन कोरिलेट वॉट द थिंग्स दैट यू हैव रेड थियोरेटिकली, कि यस ये क्लिनिकली कैसे दिखती है या फिर इसको आप कैसे अप्लाई करते हो. सो इट विल हेल्प यू टू रिमेंबर अच्छे से, रिवाइज अच्छे से, एंड ऑल्सो और भी अच्छे से इट विल हेल्प यू टू बिल्ड योर कॉन्सेप्ट. सो यू कैन सब्सक्राइब फॉर एनी ऑफ दीज कोर्सेज, एंड वेल सब्सक्राइबिंग यू कैन यूज दिस कोड टू गेट एक्स्ट्रा 10% off. Okay, now here is our subscription packages for the Iconic and the Plus subscription, and here you can see that the cost per month decreases significantly if you increase the duration of your course. So economically also, and secondly, एक single source of information होना बहुत important है, and Academy is the most trusted and the authentic source for your preparation for the NEET PG. एंड वाई सिंगल सोर्स इज इम्पॉर्टेंट, बिकॉज आप एक ही टॉपिक डिफरेंट सब्जेक्ट डिफरेंट डिजिटल प्लेटफॉर्म से पढ़ोगे, सो यू विल जस्ट वेस्ट योर टाइम, इट विल बी वेरी डिफिकल्ट फॉर यू टू रिवाइज, यू विल गेट कन्फ्यूज. ओके सो
एक सिंगल सोर्स बहुत इम्पॉर्टेंट है एंड यू कैन सब्सक्राइब फॉर एनी ऑफ दीज पैकेजेस यूजिंग दिस कोड टू गेट एक्स्ट्रा 10% ऑफ एंड इट इज़ हाईली रिकमेंडेड रिकमेंडेड कि प्लीज गो फॉर अ ड्यूरेशन विथ हायर नंबर ऑफ मंथ्स सो दैट इकोनॉमिकली भी फिजिबल होगा और आपके एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी ज़्यादा अच्छा होगा. ओके सो लेट्स स्टार्ट टूडेज लेक्चर. द डिफ्रेंसिएशन बिटवीन दी रूमेटॉइड एंड ऑस्टियोआर्थराइटिस एंड दी एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस. ओके सो आर्थराइटिस जो होता है वो बेसिकली थ्री टाइप्स का होता है. फर्स्ट इज दी ऑस्टियोआर्थराइटिस. ऑस्टियोआर्थराइटिस नाम से पता चल रहा है. वॉट इज आर्थराइटिस? आर्थराइटिस इज बेसिकली इन्फ्लेमेशन ऑफ जॉइंट्स. ओके इट इज आर्थराइटिस. तो ऑस्टियोआर्थराइटिस में क्या होगा? दैट इन्फ्लेमेशन विल बिगिन फ्रॉम द जॉइंट कार्टिलेज देन इट विल इफेक्ट दी अदर एरियाज ऑफ द जॉइंट. सो जो जॉइंट कार्टिलेज होता है उससे ये स्टार्ट होगा. इट इज ऑफ टू टाइप्स, प्राइमरी एंड द सेकेंडरी. प्राइमरी इट अकर्स इन द ओल्डर एज. ओके एंड इट इज इडियोपैथिक स्पॉन्टेनियस. इट इज नेचुरल, नेचुरली नॉर्मल फिजियोलॉजिकल फिनोमिना होता है जो एक एज के बाद हर इंडिविजुअल में होता है. बस आजकल सिडेंट्री लाइफस्टाइल, ओबेसिटी, नो प्रॉपर एक्सरसाइज, इन सब की वजह से द ऑस्टियोआर्थराइटिस इज मोर फ्रीक्वेंट एंड अकरिंग इन ऑलमोस्ट एवरी इंडिविजुअल एंड द एज ऑफ प्रेजेंटेशन इज ऑल्सो डिक्रीजिंग. सो प्राइमरी ऑस्टियोआर्थराइटिस होगा जो नेचुरल अकरिंग फिनोमिना होता है एंड इट अकर्स इन द ओल्ड एज एंड देर इज नो अदर बोनी डिजीज प्रिवलेंट. ओके नाउ सेकेंडरी ऑस्टियोआर्थराइटिस जो होता है इट इज ड्यू टू सम अदर, पहले से ही कोई बोनी डिजीज प्रेजेंट है लाइक जॉइंट का कोई पुराना फ्रैक्चर हो या फिर इन्फेक्शन हो, दैट विल लीड टू ऑस्टियोआर्थराइटिस व्हिच इज कॉल्ड एज द सेकेंडरी ऑस्टियोआर्थराइटिस. सो सेकेंडरी ऑस्टियोआर्थराइटिस कैन बिगिन इन एनी एज. इट इज मोर रैपिड इन ऑनसेट. ओके एंड इट इज ड्यू टू सम प्री एग्जिस्टिंग बोनी डिजीज. नाउ द सेकेंड वन इज द सेप्टिक आर्थराइटिस. नाम से पता चल रहा है इफ देर इज एनी इन्फेक्शन एसोसिएटेड इन द जॉइंट इट विल लीड टू सेप्टिक आर्थराइटिस. एंड द थर्ड वन इज योर इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस. नाम से पता चल रहा है कि देर विल बी इन्फ्लेमेशन इन द जॉइंट ड्यू टू साइटोकाइन स्टॉर्म एंड ड्यू टू सम ऑटो इम्यून डिजीजेस. मोस्टली इट इज ड्यू टू सम ऑटो इम्यून डिजीजेस लाइक द रिमेटॉइड आर्थराइटिस. ओके द सोरियाट्रिक आर्थराइटिस वेयर स्किन कंडीशन, स्किन एंड नेल्स विल बी इन्वॉल्व एंड क्रिस्टल इंड्यूज आर्थराइटिस. दीज आर टू टाइप्स, गाउट एंड दी सूडो गाउट. अब ये ध्यान रखना है गाउट में जो यूरिक एसिड क्रिस्टल्स होते हैं दे आर नॉट ऑफ कैल्शियम बट इन सूडो गाउट्स दिस इज ऑफ कैल्शियम. ओके सो टुडे वी विल स्टडी द डिफरेंसेस बिटवीन रूमेटॉइड आर्थराइटिस वर्सेस ऑस्टियो आर्थराइटिस एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एनकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस. ओके तो सबसे पहले वी विल कम टू द रूमेटॉइड आर्थराइटिस. रूमेटॉइड आर्थराइटिस इज अ क्रॉनिक आर्थराइटिस विच इज नॉन सुपरेटिव, यानी देर विल बी नो पस. क्रॉनिक आर्थराइटिस एंड इट इज इन्फ्लेमेशन ऑफ द जॉइंट्स. और ये ध्यान रखना सिर्फ साइनोवियल जॉइंट को ही ये इफेक्ट करता है. क्यों? वील डिस्कस इट इन द कमिंग स्लाइड. ओके इट इज बेसिकली अ सिस्टमिक ऑटो इम्यून डिजीज. ओके सो आर्थराइटिक या लोकल जॉइंट इन्वॉल्वमेंट के साथ में यू विल ऑल्सो हैव द सिस्टमिक फीचर्स दैट ऑफ द वैस्कुलाइटिस. ओके सीरोसाइटिस एक्सेट्रा. सो इट इज अ सिस्टमिक डिजीज. ओके तो डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया जो है उसमें इफ यू हैव फोर और मोर ऑफ द थिंग्स दैट आर मेंशनड अबव, व्हाट आर दीज थिंग्स? मॉर्निंग स्टिफनेस, स्वेलिंग ऑफ एनी थ्री और मोर स्पेसिफाइड जॉइंट्स और इन द हैंड्स और द रिस्ट. और बट इसमें जो स्वेलिंग होती है ये ध्यान रखने वाली बात है. फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज सिमेट्रिकल, बायलेटरली सिमेट्रिकल स्वेलिंग्स होती है एंड दीज आर प्रोग्रेसिव स्वेलिंग. ओके प्रोग्रेसिव बायलेटरली सिमेट्रिकल स्वेलिंग्स होती हैं.
okay, and the rheumatoid nodule, rheumatoid factor positive और the X-ray changes, इनमें फोर या उससे ज़्यादा कोई भी क्राइटेरिया में अगर टिक बॉक्स हो रहा है, देन यू कैन डायग्नोज द रूमेटॉइड आर्थराइटिस. एंड वेरी इंपॉर्टेंटली, रूमेटॉइड आर्थराइटिस इज एसोसिएटेड विद HLA, DR1 और DRW4, ओके, एंड ऑल्सो एप्स्टीन बार वायरस, क्लॉस्ट्रीडियम एंड माइकोप्लाज्मा, ये याद रखना इंपॉर्टेंट है. ओके, नाउ बेसिक डिफरेंस इन दी पैथोलॉजी बिटवीन ऑस्टियो आर्थराइटिस एंड रूमेटॉइड आर्थराइटिस इज कि वो स्टार्ट कैसे होता है. जो रूमेटॉइड आर्थराइटिस होता है, एज यू हैव स्टडीड, कि वो साइनोवियल जॉइंट्स को ही अफेक्ट करेगा. वाई? बिकॉज इट फर्स्टली अफेक्ट दी साइनोवियम और दी साइनोवियल मेम्ब्रेन इन दी जॉइंट्स. ओके, एंड देयर इज हाइपरट्रॉफी ऑफ दिस साइनोवियल मेम्ब्रेन विच लीड्स टू द फॉर्मेशन ऑफ अ पैनस. ओके, एंड ये जो पैनस बनता है, इट विल डिस्ट्रक्ट द एंटायर जॉइंट. ओके, सो दिस पैनस इज अ हाइपरट्रोफिड साइनोवियल मेम्ब्रेन विच हैव मैक्रोफेजेस, फाइब्रोब्लास्ट, लिम्फोसाइट्स, डेंड्राइटिक सेल्स, न्यूट्रोफिल्स एक्सेट्रा. ओके, सो हियर यू कैन सी दिस इज योर पैनस, एंड दिस पैनस विल लीड टू द डिस्ट्रक्शन ऑफ द एंटायर जॉइंट, इंक्लूडिंग द कार्टिलेज एंड द इरोजन ऑफ द आर्टिकुलर सर्फिसेज ऑफ द बोन. ओके, जबकि ऑस्टियो आर्थराइटिस में जो स्टार्ट होगा इन्फ्लेमेशन, ये दैट विल बी इन दिस कार्टिलेज, दोनों बोन्स के बीच में, जॉइंट में, जो जॉइंट कार्टिलेज होता है उसमें इट विल स्टार्ट, इट विल नॉट इफेक्ट द साइनोवियल मेम्ब्रेन. ओके, सो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है. एंड लेटर ऑन आफ्टर डिस्ट्रक्शन देयर विल बी अडेशंस. सो अडेशंस बन के फर्स्टली देयर विल बी फाइब्रस एंकाइलोसिस फॉलोड बाय दी बोनी एंकाइलोसिस. व्हाट इज एंकाइलोसिस? एंकाइलोसिस नथिंग बट द फ्यूजन ऑफ जॉइंट. ये एक जॉइंट है, बट इफ देयर इज आर्थराइटिस द मोबिलिटी विल बी डिक्रीज ड्यू टू इन्फ्लेमेशन एक्सेट्रा. देयर विल बी अडेशंस, फाइब्रस, एंड देन बोनी अडेशंस हो जाएंगे, जिसको बोलेंगे बोनी एंकाइलोसिस, एंड द जॉइंट विल नॉट बी एबल टू मूव. दिस इज कॉल्ड एज बोनी एंकाइलोसिस. एंड द लेटर स्टेज देयर कैन बी सबलग्जेशन और डिसलोकेशन ऑफ द जॉइंट. एंड ऑल्सो इन रूमेटॉइड आर्थराइटिस यू हैव ऑस्टियोपोरोसिस इन द लेटर स्टेज. एंड ये जो ऑस्टियोपोरोसिस होता है, कैसा होता है? पेरी आर्टिकुलर ऑस्टियोपोरोसिस होता है, यानी जॉइंट स्पेस के आसपास की जो बोन्स होती है, दे आर ऑस्टियोपीनिक, लीडिंग टू द पेरी आर्टिकुलर ऑस्टियोपोरोसिस. हियर यू कैन सी सबलग्जेशन विथ पेरी आर्टिकुलर ऑस्टियोपीनिया. सबलग्जेशन विथ पेरी आर्टिकुलर ऑस्टियोपीनिया. दिस इज योर, वॉट इज दिस? दिस इज योर रूमेटॉइड आर्थराइटिस. ओके, तो स्टेजेस जो होती है, तो फर्स्ट स्टेज इज योर पोटेंशियली रिवर्सिबल स्टेज, जहाँ पे क्या होगी, सिर्फ साइनोवियम ही है, देर इज हाइपरट्रोफी ऑफ द साइनोवियम एंड नो डिस्ट्रक्शन इज सीन इन द एक्सरेज. सेकेंड इज कंट्रोलेबल बट इरिवर्सिबल. ओके, मतलब जो हो गया वो तो अब हो गया, लेकिन यू कैन कंट्रोल द प्रोग्रेशन ऑफ द डिजीज एंड देयर विल बी चेंजेस इन द एक्सरेज, दैट इज रिडक्शन इन द जॉइंट स्पेसेस, बट दी आउटलाइन ऑफ द आर्टिकुलर सर्फेस स्टिल मेंटेन. बट अगर वो मेंटेन नहीं होती, देन इट इज कॉल्ड एज इरिवर्सिबल सॉफ्ट टिश्यू एंड बोनी चेंजेस, जहाँ पे सबलग्जेशन, डिसलोकेशन, पेरी आर्टिकुलर ऑस्टोपीनिया, लॉस ऑफ द आर्टिकुलर मार्जिन्स, ये सब होने लगेगा. एंड देयर विल बी एनकाइलोसिंग स्टार्टिंग विथ दी फाइब्रस एनकाइलोसिस. ओके, सो डायग्नोसिस मोस्ट कॉमनली ऑटोइम्यून डिजीज है, तो लाइक एनी अदर ऑटोइम्यून डिजीज, इट इज मोर कॉमन इन फीमेल्स और द वेमेन इन दी यंग एडल्ट एज ग्रुप बिटवीन 20 to 50 years. ओके, एंड इसमें जो होता है कॉमन प्रेजेंटेशन, वी डिस्कस की स्वेलिंग ऑफ द जॉइंट्स होती है. सो इट इज पॉली आर्थराइटिस वेर मोर देन टू जॉइंट्स आर अफेक्टेड. इट इज सिमेट्रिकल, बायलेटरली सिमेट्रिकल होता है एंड अक्यूट होता है. सो देर विल बी लॉट ऑफ पेन एंड स्टिफनेस इन द मल्टीपल जॉइंट्स. ओके, एंड बोलते हैं एटलीस्ट फोर, थ्री और मोर इज फॉर द रूमेटॉइड आर्थराइटिस, एंड स्पेशली द स्टिफनेस इज मार्क्ड इन द मॉर्निंग. ओके, सो अब जॉइंट्स जो जो इन्वॉल्व होते हैं, मेटाकार्पोफेलेंजियल जॉइंट्स एंड द
PIP, that is proximal interphalangeal joints are involved. Remember, distal interphalangeal joint is never involved in case of rheumatoid arthritis. ये बहुत important बात है. इसके अलावा सारे joints involved हो सकते हैं. आपको ये ध्यान रखना है कि distal interphalangeal joint will not be involved in case of रूमेटॉइड आर्थराइटिस. अब रूमेटॉइड आर्थराइटिस अगर हैंड में ही स्टार्ट होता है सबसे पहले, सो उसमें यू हैव अ सर्टन डिफॉर्मिटी इन केस ऑफ क्रॉनिक रूमेटॉइड आर्थराइटिस इन द लेटर स्टेजेस. ओके, सो उसमें क्या डिफॉर्मिटी होती है? फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल हैव जो डी आई पी है, वो डी आई पी में यू विल हैव दिस स्वान नेक डिफॉर्मिटी इन द फिंगर्स एंड इन द थंब यू विल हैव द Bottoneer's deformity. Okay, Bottoneer's deformity in the thumb, where there will be hyperextension of the DIP, and in Swan neck deformity, you will have flexion of the DIP with extension of the PIP. ओके, सो स्वान नेक डिफॉर्मिटी होगी आपके फिंगर्स में एंड थंब में यू विल हैव द बॉटनियर्स डिफॉर्मिटी एंड देयर विल बी अल्नर डिविएशन ऑफ द मेटाकार्पोफेलिंजियल जॉइंट. सो तीन चीजें याद रखनी है, अल्नर डिविएशन ऑफ द मेटाकार्पोफेलिंजियल जॉइंट्स विथ फिंगर्स में स्वान नेक एंड थंब में बॉटनियर्स डिफॉर्मिटी. ओके, दिस इज योर बॉटनियर्स डिफॉर्मिटी वेयर देयर विल बी एक्सटेंशन ऑफ द डीआईपी एंड द फ्लेक्शन ऑफ द PIP. ओके, इन फुट व्हाट यू हैव इन फुट जो ग्रेट टो होता है, हेलक्स वेलगस एंगल जिसको बोलते हैं, ग्रेट टो एंड द फर्स्ट फैलेंजेस के बीच में, दिस हेलक्स वेलगस जो होगा इट विल बी डिविएटेड लेटरली. ओके, सो दिस एंगल विल इंक्रीज. दिस इज योर रूमेटॉइड आर्थराइटिस ऑफ द फुट. ओके, इन फुट ऑल्सो यू कैन हैव द हैमर टो. Hematoma, the affected will be the PIP. In claw toe, both PIP and DIP will be affected. And in the mallet toe, like the mallet finger, only the DIP will be affected. Okay, so this is a typical X-ray of a chronic rheumatoid arthritis. Okay, or isme what you can see, we'll discuss this. क्या क्या मिलेगा. फर्स्ट ऑफ ऑल यू कैन सी सबलग्जेशन ऑफ द जॉइंट विथ पेरी आर्टिकुलर ऑस्टियोपीनिया और ऑस्टियोपोरोसिस एंड हियर यू कैन सी द आर्टिकुलर मार्जिन्स एंड द जॉइंट्स इज डिस्ट्रक्टेड एंड ऑल्सो यू कैन सी दैट रिस्ट में भी देर इज ऑस्टियो आर्थराइटिस. सो दिस इज योर रूमेटॉइड आर्थराइटिस. अब इसके आगे वी हैव सीन दैट सिस्टमिक मैनिफेस्टेशंस भी दिखेंगे एंड द मोस्ट कॉमन इज द एक्स्ट्रा आर्टिकुलर में वास्कुलाइटिस. ओके, रेनॉल्ड्स फिनोमेना हो सकता है, मोनोन्यूराइटिस, मल्टीप्लेक्स हो सकता है एंड वेरी इंपॉर्टेंट फीचर इज द रूमेटॉइड नोड्यूल्स. और ये जो रूमेटॉइड नोड्यूल्स होते हैं इसकी जो मोस्ट कॉमन साइट होती है इट इज द ओलिक्रिनॉन एंड देयर विल बी सीरोसाइटिस, लंग्स, प्लूरा, पेरिकार्डियम, आई, नर्वस सिस्टम, दे ऑल कैन बी इफेक्टेड. ओके, सो इट इज़ अ सिस्टमिक डिजीजेस जिसमें बहुत सारे एक्स्ट्रा आर्टिकुलर मैनिफेस्टेशन होंगे. सो वॉट इज दिस? दिस इज योर रूमेटॉइड नोड्यूल्स. मोस्ट कॉमनली इट इज सीन इन द ओलिग्रिनॉन. ओके, मोस्ट कॉमनली कहाँ पे मिलेगा? मोस्ट कॉमनली ऑन द ओलिग्रिनॉन. ओके, ब्लड में ऑब्वियसली ESR, CRP विल बी रेज्ड, हीमोग्लोबिन विल बी लो एंड यू विल कैन डिटेक्ट द रूमेटॉइड फैक्टर. नाउ व्हाट इज रूमेटॉइड फैक्टर? रूमेटॉइड फैक्टर जो अपन कोई भी टेस्ट कराते हैं ऑफ रूमेटॉइड फैक्टर, तो उस टेस्ट में व्हाट डू यू आइडेंटिफाई या व्हाट डू यू डिटेक्ट? रूमेटॉइड फैक्टर टेस्ट में वी डिटेक्ट IgM एंटीबॉडीज directed against the IgG antibodies और उसमें भी IgG का भी FC fragment. So these are auto antibodies जो self IgG antibodies के against होती है और उसमें भी उसके FC fragment के against होती है. And what type of antibodies we diagnose in rheumatoid factor? It is IgM type. Okay, so IgM type of rheumatoid factor is detected in the blood test. Okay, iske alawa latex fixation test, Rose-Waller test,
एंड द साइनोवियल बायोप्सी यू कैन डू। ये एक चीज आपको स्पेशली ध्यान रखनी है, रूमेटॉइड फैक्टर पॉजिटिव होना इज नॉट कंफर्मेटरी ऑफ हैविंग रूमेटॉइड आर्थराइटिस, एंड रूमेटॉइड आर्थराइटिस होना इज ऑल्सो नॉट श्योरिटी ऑफ हैविंग अ रूमेटॉइड फैक्टर पॉजिटिव। ओके, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। तो अगर रूमेटॉइड फैक्टर पॉजिटिव वाला आर्थराइटिस है, रूमेटॉइड फैक्टर पॉजिटिव वाला आर्थराइटिस है, देन इट इज कॉल्ड एज दी सीरो पॉजिटिव आर्थराइटिस, और अगर रूमेटॉइड फैक्टर नेगेटिव है देन इट इज कॉल्ड एज दी सीरो नेगेटिव आर्थराइटिस। ओके, सो हियर इज द डिफरेंस कि नॉर्मल जॉइंट अगर अपन देखें तो नॉर्मल जॉइंट में व्हाट यू विल हैव, दिस इज योर आर्टिकुलर सर्फेसिस, दिस इज योर जॉइंट कैप्सूल एंड दिस इज योर कार्टिलेज। ओके, दिस इज योर कार्टिलेज, दिस इज योर जॉइंट कैप्सूल हियर, दिस इज योर आर्टिकुलर कार्टिलेज। ओके, एंड दिस इज योर साइनोवियल मेम्ब्रेन जॉइंट कैप्सूल के पास में। सो इन रूमेटॉइड आर्थराइटिस साइनोवियल मेम्ब्रेन विल बी अफेक्टेड, ओके, एंड इन्फ्लेम लीडिंग टू द फॉर्मेशन ऑफ पैनल्स, वाइल इन ऑस्टियो आर्थराइटिस द आर्टिकुलर कार्टिलेज विल बी इफेक्टेड लाइक दिस। ओके, सो देयर विल बी डिक्रीज इन द जॉइंट स्पेस एंड इरोजन ऑफ द आर्टिकुलर सर्फेसिस लीडिंग टू द ऑस्टियो आर्थराइटिस। ओके, सो हियर यू कैन सी दिस इज योर हेल्दी जॉइंट, दिस इज, यहाँ पे जॉइंट स्पेस पहले ही कम होके दिस आर्टिकुलर कार्टिलेज इज इफेक्टेड, इट इज कॉल्ड एज द ऑस्टियो आर्थराइटिस, एंड यहाँ पे देर इज हाइपरट्रॉफी ऑफ द पैनस लीडिंग टू द डिस्ट्रक्शन ऑफ द जॉइंट, दिस इज कॉल्ड एज द रूमेटॉइड आर्थराइटिस। ओके, सो जैसे और रूमेटॉइड आर्थराइटिस के अंदर लेटर स्टेजेस में यू हैव दी चेंजेस इन द हैंड, तो रूमेटॉइड आर्थराइटिस में क्या होता था, यू हैड दी अल्नर डिविएशन एट द मेटाकार्पोफेलेंजियल जॉइंट, यू हैव दी स्वान नेक डिफॉर्मिटी इन द फिंगर एंड दी बॉटिनियर्स डिफॉर्मिटी इन द थंब। ओके, ये तो था रूमेटॉइड के अंदर। नाउ इन ऑस्टियो आर्थराइटिस व्हाट विल यू हैव, इन ऑस्टियो आर्थराइटिस यू विल हैव दी फ्यूजिफॉर्म स्वेलिंग्स ऑफ द जॉइंट्स विथ हेबर्डन नोड्स। ओके, हेबर्डन नोड्स एट द डीआईपी, दो टाइप के नोड्स होते हैं इन ऑस्टियो आर्थराइटिस, फर्स्ट इज द हेबर्डन नोड्स एंड सेकेंड इज द बॉचार्ड नोड्स। तो ये ध्यान रखना, हेबर्डन नोड्स आर एट द डिस्टल इंटरफेलेंजियल जॉइंट, वेयर एज द बॉचार्ड्स नोड इज एट द PIP, एंड रिमेंबर मेटाकार्पोफेलेंजियल जॉइंट इज रेयरली इन्वॉल्व एंड देयर विल बी रेडियल डिविएशन इन केस ऑफ ऑस्टियोआर्थराइटिस बट नॉट ऑफ द मेटाकार्पोफेलेंजियल जॉइंट, इट विल बी ऑफ द फिंगर्स और द फेलेंजेस और द डिस्टल फेलेंजेस। ओके, सो स्वान नेक बॉटनियर्स नहीं होगा, अल्नर की जगह रेडियल डिविएशन होगा बट मेटाकार्पोफेलेंजियल पे नहीं, डिस्टल इंटरफेलेंजियल जॉइंट पे, एंड देयर विल बी टू टाइप्स ऑफ नोड्स, हेबर्डन नोड्स एंड बॉचार्ड्स नोड्स। तो बॉचार्ड्स नोड्स विल बी एट द PIP एंड द हेबर्डन नोड्स विल बी इन ऑन द DIP। ओके, रिमेंबर दिस। नाउ यू कैन सी दिस इज अ टिपिकल एक्सरे ऑफ ऑस्टियो आर्थराइटिस, और इसके अंदर क्या होगा, ऑस्टियो आर्थराइटिस में यू कैन सी कि द आर्टिकुलर कार्टिलेज इज अफेक्टेड, देयर इज डिक्रीज इन द जॉइंट स्पेस। ओके, दिस इज योर टिपिकल एक्सरे ऑफ ऑस्टियो आर्थराइटिस। सो वॉट आर द डिफरेंसेज बिटवीन द ऑस्टियो आर्थराइटिस एंड द रूमेटॉइड आर्थराइटिस, ऑस्टियो आर्थराइटिस ओल्ड एज में होगा, जबकि रूमेटॉइड आर्थराइटिस एट एनी एज, जनरली बिटवीन 20 to 50 ईयर्स, दैट टू फीमेल्स में, जबकि ऑस्टियो आर्थराइटिस एनी एज ग्रुप के अंदर हो सकता है, सॉरी एनी एज एज वेल एज सेक्स ग्रुप के अंदर हो सकता है, नॉट एनी एज, ओल्डर एज में होगा, एनी सेक्स ग्रुप। ओके, स्पीड ऑफ ऑनसेट, रूमेटॉइड आर्थराइटिस ऑटो इम्यून डिजीज है, यंग एज पे होता है, इसलिए इसका स्पीड ऑफ ऑनसेट विल बी रैपिड, इट विल बी स्लो। रूमेटॉइड आर्थराइटिस इज पॉली आर्थराइटिस मोर देन थ्री एंड सिमेट्रिकल,
ओके, बायलेटरली सिमेट्रिकल, वेयर एज ऑस्टियोआर्थराइटिस इज एसिमेट्रिकल एंड इट स्टार्ट्स एज मोनो आर्थराइटिस, फिर लेटर सीवियर स्टेजेस में इट कन्वर्ट्स इनटू द पॉली आर्थराइटिस. ओके, सो एसिमेट्रिकल होता है व्हाट? ऑस्टियोआर्थराइटिस. जॉइंट्स इफेक्टेड, याद रखना है स्मॉल जॉइंट्स आर इफेक्टेड फर्स्ट एंड प्रिडोमिनेंटली एंड डीआईपी इज नेवर इन्वॉल्व. एंड ऑस्टियोआर्थराइटिस में वेट बियरिंग जॉइंट सबसे पहले इफेक्टेड होते हैं, सबसे पहले जनरली नी जॉइंट इज इफेक्टेड. मॉर्निंग स्टिफनेस दोनों में ही होगी, लेकिन रूमेटॉइड आर्थराइटिस में इट इज सिवियर. मॉर्निंग स्टिफनेस इज सिवियर इन रूमेटॉइड आर्थराइटिस विच इज प्रोलॉन्ग, मतलब मोर देन 1 आवर. जबकि ऑस्टियोआर्थराइटिस में जो मॉर्निंग स्टिफनेस होगी, ये एक्सरसाइज करने के बाद विदिन 30-40 मिनट्स इट विल वैनिश. ओके, सो इट इज इन ऑस्टियोआर्थराइटिस. ऑस्टियोआर्थराइटिस में कोई सिस्टमिक सिम्टम्स नहीं होंगे, वैस्कुलाइटिस, सीरोसाइटिस एक्सेट्रा का, बट इन रूमेटॉइड आर्थराइटिस यू विल हैव द सिस्टमिक सिम्टम. तो जनरली आप ऐसे याद रख लो कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस में वर्स प्रोग्नोसिस होगा एंड ऑब्वियसली इट विल बी मोर सिम्टोमेटिक, सिम्टम्स विल बी मोर. ओके, सो रूमेटॉइड आर्थराइटिस में सिम्टम्स ज्यादा होंगे तो जॉइंट्स विल बी रेड, सोलन एंड टेंडर. इंटरनल ऑर्गन्स विल बी अफेक्टेड. इन दोनों में से विच इज मोर कॉमन? मोर कॉमन इज ऑस्टियोआर्थराइटिस. बिकॉज उसमें भी प्राइमरी एंड सेकेंडरी दो टाइप का होता है. प्राइमरी इज मोस्ट कॉमन, इट इज ऑलमोस्ट सीन इन एवरी इंडिविजुअल बिकॉज इट इज अ नेचुरल थिंग दैट अकर्स आफ्टर अ सर्टन एज ग्रुप, स्पेशली आफ्टर दी 60, 65, 70 एज ग्रुप. ओके, सो वियर एंड टीयर भी ऑस्टियोआर्थराइटिस में ज्यादा होता है. रूमेटॉइड इज सिमेट्रिकल, प्रोलॉन्ग मॉर्निंग स्टिफनेस, पेन विल इम्प्रूव ड्यूरिंग द डे इन बोथ, बट ऑस्टियोआर्थराइटिस में ज्यादा होगा ऑब्वियसली. नोड्स, बोचार्ड्स नोड्स, हेबरडन नोड्स इन दी ऑस्टियोआर्थराइटिस एंड रूमेटॉइड नोड्यूल्स इन दी रूमेटॉइड आर्थराइटिस. ओके, प्राइमरीली कार्टिलेज इफेक्ट होता है एंड रूमेटॉइड आर्थराइटिस में साइनोवियम इफेक्ट होता है. ओके, सो एज ऑफ ऑनसेट वी हैव डिस्कस्ड, पेन वी हैव डिस्कस्ड, स्टिफनेस वी हैव डिस्कस्ड, जॉइंट कैरेक्टरिस्टिक. ऑस्टियोआर्थराइटिस में बोनी एंड हार्ड होगा, जबकि रूमेटॉइड आर्थराइटिस में ऑब्वियसली इट विल बी रेड, टेंडर, सोलन एंड सॉफ्ट. ऑस्टियोआर्थराइटिस में डीआईपी विल बी इन्वॉल्व एंड फर्स्टली इट विल बी मोनो आर्थराइटिक नी. इसमें डीआईपी विल नेवर बी इन्वॉल्व. ओके, लैब फाइंडिंग्स एंड एसोसिएटेड साइंस वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. ओके, नाउ देयर विल बी सिमेट्रिकल इन्वॉल्वमेंट इन रूमेटॉइड आर्थराइटिस. अब सोरियाटिक आर्थराइटिस जो है, इट इज ऑल्सो इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस एंड विथ पेरिफेरल इन्वॉल्वमेंट एंड सिस्टमिक इन्वॉल्वमेंट मेनली इन दी सिस्टमिक इन्वॉल्वमेंट मेनली इन दी स्किन एंड दी नेल्स. ओके, सो इसमें एक इम्पॉर्टेंट चीज होगी दैट फर्स्ट ऑफ ऑल डीआईपी इसमें इन्वॉल्व होगा. एंथेसाइटिस होता है. व्हाट इज एंथेसाइटिस? व्हाट इज एंथेसिस? ओके, एंथेसिस इज पार्ट वेयर लिगामेंट और टेंडन अटैचेस टू बोन. इस पार्ट को बोलते हैं एंथेसिस और इस पार्ट के इन्फ्लेमेशन को बोलते हैं एंथेसाइटिस. एंड दी एनकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस भी एंथेसाइटिस की फॉर्म में स्टार्ट होता है एंड सोरियाट्रिक भी एंथेसाइटिस की फॉर्म में स्टार्ट होता है. एंड मैनी अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग विच डिफरेंशिएट्स सोरियाट्रिक विद दी अदर कंडीशंस, फर्स्ट इज दी स्किन एंड नेल्स, सेकेंड इज दी डक्टाइलाइटिस की फिंगर्स का, जो पूरे फिंगर्स का इन्फ्लेमेशन होता है इन सोरियाट्रिक आर्थराइटिस. देयर विल बी न्यू बोन पेरियोस्टियल रिएक्शन इन दी सोरियाट्रिक आर्थराइटिस ऑल्सो. ओके, सो ट्रीटमेंट जो होता है, ट्रीटमेंट इज अभी अपन डिस्कस कर रहे हैं रूमेटॉइड आर्थराइटिस का एंड डिपेंड्स ऑन द स्टेज. सो
तो फर्स्ट जो ट्रीटमेंट होता है, जो एम होता है, वो है कि आपको रेमिशन करना है, फिर उसकी मेंटेनेंस करनी है। तो रेमिशन करने के लिए यू हैव डिजीज मॉडिफाइड मॉडिफाइंग एंटी रूमेटॉइड ड्रग्स DMRD, एंड इसमें भी द ड्रग ऑफ चॉइस इज योर मेथोट्रेक्सेट, ठीक है। एंड देन यू मेंटेन इट बाय अदर ड्रग्स, एंड अक्यूटली यू नीड टू गिव दी एनसेड्स एंड प्रॉपर फिजियोथेरेपी, एंड स्प्लिंटिंग इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगर जॉइंट पूरी तरीके से खराब हो गया, देन यू हैव टू गो फॉर दी ऑपरेटिव ट्रीटमेंट, एंड उसके लिए यू हैव साइनोवेक्टमी, ओके, यू हैव दी साइनोवेक्टमी एंड फिजियोथेरेपी, स्प्लिंटेज फोमेंटेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, और यू कैन साइनोवेक्टमी इज अ टाइप ऑफ प्रिवेंटिव सर्जरी, ओके। वेर एज पेलिएटिव सर्जरी में वॉट यू डू, अगर पूरा जॉइंट इज खराब, देन यू हैव टू गो फॉर द टेंडन लेंथनिंग और द बोन ब्लॉक ऑपरेशन, वेर यू रिमूव द बोन, एंड द ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस इन केस ऑफ रूमेटॉइड आर्थराइटिस इफ द जॉइंट इज कंप्लीटली डिस्ट्रक्टेड, और ऑस्टियोआर्थराइटिस इफ द जॉइंट इज कंप्लीटली डिस्ट्रक्टेड, यू विल हैव टू चेंज द जॉइंट कंप्लीटली, यानी यू विल हैव टू डू दी आर्थरोप्लास्टी, टोटल नी रिप्लेसमेंट, टोटल हिप रिप्लेसमेंट एक्सेट्रा। तो ऑस्टियोआर्थराइटिस में ध्यान रखना, DMARDs, मेथोट्रेक्सेट एक्सेट्रा ये नहीं देते हो आप, ओके। यू द रोल इज ऑफ एनसेड्स, फिजियोथेरेपी, अगर इन सब से भी काम नहीं हो रहा है, देन यू हैव टू गो फॉर दी सर्जरी, ओके। नाउ वी कम टू द लास्ट टॉपिक फॉर टुडे, दैट इज एनकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस, आल्सो कॉल्ड एज दी मैरी स्ट्रम्पल डिजीज, एंड दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज दिस ईयर ओनली 3 क्वेश्चंस वर देयर फ्रॉम दिस सिंगल टॉपिक। तो एनकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड मैं हमेशा बोलता हूँ, एनकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस आते ही आपके दिमाग में 2 चीजें आनी चाहिए। द फर्स्ट थिंग दैट शुड कम इन योर माइंड इज दैट इट इज HLA-B27+, एंड सेकेंड थिंग दैट शुड कम इन योर माइंड इज दैट बम्बू स्पाइन। बम्बू स्पाइन यानी पूरी स्पाइनल कॉलम विल फ्यूज विथ ईच अदर, सो देयर इज बोनी एनकाइलोजिंग, ओके। सो इट विल अफेक्ट द एक्सियल स्केलेटन, और फर्स्ट जो जॉइंट या बोन जो अफेक्टेड होती है एनकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस में, इट इज योर सेक्रो इलियक जॉइंट, इट इज योर सेक्रो इलियक जॉइंट, इट इज योर सेक्रो इलियक जॉइंट। सो इट इज ऑल्सो अ क्रॉनिक इन्फ्लेमेटरी कंडीशन, नॉन सुपुरेटिव, ओके। नाउ सेक्रो इलियक जॉइंट सबसे पहले इन्वॉल्व होता है, एंड अदर जॉइंट्स लाइक हिप, नी एंड मैनुब्रियम स्टर्नल जॉइंट्स भी इन्वॉल्व हो सकते हैं, बोनी एनकाइलोजिंग हो सकता है, डिस्ट्रक्शन होगा। इट इज़ अ ऑटो इम्यून डिजीज, एंड इट इज ऑल्सो अ सिस्टमिक डिजीजेज, वेर यू हैव द सिस्टमिक फीचर्स ऑल्सो विच वी विल डिस्कस। एंड ये ध्यान रखना, ये स्टार्ट होता है एंथेसाइटिस की फॉर्म में, एंड उसमें भी कहाँ से स्टार्ट होता है, एंटीरियर लॉन्गिट्यूडनल लिगामेंट से, ओके, एंटीरियर लॉन्गिट्यूडनल लिगामेंट से। एंड बम्बू स्पाइन बनने के बाद द स्पाइन विल बिकम परमानेंटली स्टिफ, इट सो इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज द बर्न आउट डिजीज, ओके। सो ऑटो इम्यून डिजीजेज है, तो यंग एडल्ट यानी 20 to 40 ईयर्स ऑफ द एज ग्रुप में कॉमन होता है। बस ये ध्यान रखना है, अनलाइक मोस्टली ऑटो इम्यून डिजीजेस, इट इज मोर कॉमन इन मेल्स, इट इज कॉमनर इन मेल्स, ओके, कॉमनर इन मेल। एंड इसका पेन या स्टिफनेस जो होता है, उसकी एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है, और वो कैरेक्टरिस्टिक फीचर ये होता है कि ऑन डूइंग रेस्ट द पेन एंड स्टिफनेस विल इंक्रीज, एंड इट विल बी सबसाइडेड व्हेन देर इज एक्टिविटी और द मूवमेंट ऑफ द जॉइंट। सो आफ्टर सो इसका इसलिए टिपिकल फीचर क्या होता है, एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस वाले पेशेंट विल कंप्लेन ऑफ अ सिवियर पेन
early morning, or they will have an episodes of severe pain in the night leading to disturbances in the sleep etc. And जैसे ही वो walk या exercise करने लग जाते हैं the pain will be diminished. It is a very aggravating severe pain and rose pain होता है. They take lots of NSAIDs. इसलिए ankylosing spondylitis वालों में NSAID induced नेफ्रोपैथी और क्रॉनिक किडनी डिजीज CKD के चांसेस बहुत बहुत ज़्यादा होते हैं. एंड इन लास्ट आफ्टर द काइफोटिक आफ्टर द बम्बू स्पाइन द स्पाइन विल फॉर्म काइफोटिक डिफॉर्मिटी इन द लेटर स्टेजेस. ओके, अनयूजुअल प्रेजेंटेशन किसी और जॉइंट्स को इन्वॉल्व कर सकता है या फिर सिस्टमिक डिजीजेस के फॉर्म में इन्वॉल्व हो सकता है. एंड इट इज़ एसोसिएटेड विद अ क्रॉनिक इन्फ्लेमेटरी बाउल डिजीज एंड इट इज़ एसोसिएटेड विद द अल्सरेटिव कोलाइटिस. सो अल्सरेटिव कोलाइटिस एंड HLA-B27 आर एसोसिएटेड. इट कैन प्रेजेंट विद दिस एंड ऑल्सो देयर विल बी स्ट्रिप बैक एंड स्टिफ स्पाइन. तो टेस्ट होते हैं इसके. फर्स्ट ऑफ ऑल सेक्रो इलियक कंप्रेशन टेस्ट होता है बिकॉज इट इज़ द फर्स्ट जॉइंट इन्वॉल्व एंड देयर विल बी पेन ऑन कंप्रेशन. सेकेंड इज द गैंसल्स टेस्ट. ओके, हियर यू कैन सी दिस इज योर गैंसल्स टेस्ट. एंड गैंसल्स टेस्ट में यू फ्लेक्स योर हिप एंड द नी एंड एक साइड का विल बी आउट ऑफ द ट्रॉली और द टेबल. सो जो अफेक्टेड साइड है दैट विल बी और द टेस्टेड साइड विल बी आउट ऑफ द टेबल एंड द ट्रॉली. एंड वेन यू विल फ्लेक्स देयर विल बी पेन एट दिस साइड. दिस इज कॉल्ड एज द गैंसल्स टेस्ट. स्ट्रेट लेग रेजिंग टेस्ट कैन बी डन एंड वी हैव सीन कि अगर मोर देन 90 डिग्री ऑफ द रेज के बाद अगर पेन आ रहा है एंड देन इट इज मैकेनिकल पेन ऑफ स्पाइन नॉट द न्यूरोलॉजिकल पेन. एंड इफ इट इज बिटवीन 40 to 90 degrees देन इट इज न्यूरोलॉजिकल पेन. ओके, पंप हैंडल टेस्ट जस्ट लाइक दिस गैंसल टेस्ट. आप हिप एंड नी को पूरा कंप्लीटली फ्लेक्स कर लेते हो बट ओनली द डिफरेंस इज दैट हेमी पेल्विस इज नॉट आउट ऑफ द टेबल. ओके, नाउ सर्वाइकल स्पाइन इन्वॉल्वमेंट अगर हो गया है एनकाइलोसिंग में सो इट विल बी स्टिफ और उसको टेस्ट करने के लिए यू हैव अ स्पेशल टेस्ट विच इज कॉल्ड एज द फ्लैचे टेस्ट. ओके, सो इस फ्लैचे टेस्ट में क्या होता है, इफ यू स्टैंड स्ट्रेट विथ योर हील्स टचिंग द वॉल इट इज पॉसिबल फॉर यू टू सी लाइक दिस. इट इज पॉसिबल फॉर यू टू टच द ऑसीपुट विदाउट रेजिंग योर चिन. बट इफ द सर्वाइकल स्पाइन इज इन्वॉल्व यू विल बी अनेबल टू टच द हैंड सॉरी टच द हेड दैट to the occiput. This is called your Flacke test. This is called your Flacke's test. Okay, very important, seen in advanced ankylosing spondylitis. And agar thoracic spine, okay, या फिर ribs को ये involve कर चुका है, costal margins को ये involve कर चुका है, okay, then you have to see the chest expansion. और अगर chest expansion जो है in normal and in full inspiration ke time if it is the difference is less than 5 centimeters na then you have to see that whether there is ankylosing spondylitis or not. Okay, ankylosing spondylitis agar hai so there will be less than 5 centimeters of the expansion. Okay, now extra आर्टिकुलर मैनिफेस्टेशंस, एक तो अल्सरेटिव कोलाइटिस हो गया. सेकेंड इज ऑक्यूलर मैनिफेस्टेशंस, इरिडोसाइक्लाइटिस इज कॉमन. कार्डियोवैस्कुलर में कार्डियोमेगैली एक्सेट्रा हो सकता है. न्यूरोलॉजिकल में एटलैंटो एक्सियल जॉइंट या सर्वाइकल स्पाइन इन्वॉल्व हो सकता है. ओके, देयर कैन बी रिएक्टिव आर्थराइटिस ऑल्सो इन द नी एक्सेट्रा. Then there can be reactive urethritis also. These are very common in case of ankylosing spondylitis. Okay, so sclerosis hoga,
वाइडनिंग ऑफ द सेक्रोइलियक जॉइंट स्पेस होगी, बोनी एनकाइलोजिंग होगा, कैल्सिफिकेशन होगा डिफरेंट लिगामेंट्स का, एंड एंथेसोपैथी होगी. सो दिस इज योर बैम्बू स्पाइन, एंड जब पूरी स्पाइन फ्यूज होके बैम्बू शेप की बन जाती है, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज दी डैगर साइन. एंड डैगर साइन की इमेज वॉज देयर इन वन ऑफ द क्वेश्चन दिस ईयर. ओके, हियर यू कैन सी द सेक्रोइलियक जॉइंट आर फ्यूज. ओके, इन द एक्सरे ऑफ द लंबर स्पाइन यू विल सी दैट देयर विल बी स्क्वायरिंग ऑफ द वर्टिब्रा. क्या होता है, जो एंटीरियर साइड में दे आर कॉनकेव, तो इट इज लॉस्ट ड्यू टू कैल्सिफिकेशन ऑफ द एंटीरियर लॉन्गिट्यूडिनल लिगामेंट. ओके, देयर यू विल हैव द सिंडेस्मोफाइट्स और ऑस्टियोफाइट्स बिटवीन टू एडजेसेंट वर्टिब्रा. ओके, हियर यू कैन सी दो एडजेसेंट वर्टिब्रा के बीच में यू हैव एन ऑस्टियोफाइट कॉल्ड एज द सिंडेस्मो फाइट. ओके, देर विल बी लार्ज ऑस्टियोफाइट्स, ऑब्वियसली पेरी आर्टिकुलर कैल्सिफिकेशन, बोनी एनकाइलोजिंग होगा, माइल्ड अनिमिया विथ रेज्ड ESR, CRP एंड HLA-B27 पॉजिटिव. ये आते ही यू कैन हैव अ कन्फर्मेटरी डायग्नोसिस. लाइक रूमेटॉइड आर्थराइट फैक्टर पॉजिटिव आना वॉज नॉट कन्फर्मेटरी ऑफ रूमेटॉइड आर्थराइटिस, बट HLA-B27 पॉजिटिव आना इज कन्फर्मेटरी ऑफ द एनकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस. हियर यू कैन सी बैम्बू स्पाइन एंड द बोनी एनकाइलोसिस द कैल्सिफिकेशन. ओके, ट्रीटमेंट, ट्रीटमेंट में कोई स्पेसिफिक ड्रग अवेलेबल नहीं है. एनसेड्स इंक्लूडिंग फिजियोथेरेपी इज द ट्रीटमेंट ऑफ द चॉइस. इंडोमेथासिन इज इफेक्टिव, रेडियोथेरेपी इन सम केसेस, एंड नाउडेज मोनोक्लोनल ऑटो एंटीबॉडीज आर यूज्ड. इन द लेटर स्टेजेस इफ काइफोटिक डिफॉर्मिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है या इट इज इन्वॉल्व इन दी एक्सपेंशन नहीं हो पा रहा है चेस्ट का, देन यू कैन गो फॉर दी सर्जरीज. ओके, सो दिस वॉज ऑल अबाउट दी डिफ्रेंसिएशन ऑफ दी वेरियस आर्थराइटिस एंड दी एनकाइलोजिंग आर्थराइटिस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, सो ऑल द क्वेश्चंस ऑफ दिस ईयर नीट पीजी इन ऑर्थो वर फ्रॉम माई नोट्स और द लेक्चर्स, बी इट स्पेशल क्लासेस और द मैराथन यूट्यूब सेशंस, MCQs, एवरीथिंग वॉज कवर्ड इन दी ऑर्थोपेडिक्स course on the Unacademy. So you can trust us and you can trust the Unacademy for your preparation for the NEET PG. Okay, so thanks for watching my lecture. If you like the lecture, please like, share and subscribe. You can subscribe for the Unacademy paid subscription using this code to get extra 10% off. Okay, so bye bye, thanks for watching.